शिवपुरी का सुनेरा गांव में खेत में गुरुवार को मिराज 2000 क्रैश हो गया। मिराज को गिरता देख गांव में लोग घबरा गए थे। उसके पीछे पूंछड़ में आग लगी थी। ऐसा लगा के कहते हैं मकान पर गिर रहा है। सो ऊपर के लिए गया पहले वो, फिर उधर गया खेत की साइड, खेत के लिए ऊपर के लिए चला गया, फिर जमीन में सीधा ब्लास्ट हो गया सर। पायलट ने फाइटर जेट को खेत में गिराया जिससे कोई जनहानि नहीं हुई। से बगल से दूसरा खेत है, वहाँ पर खड़े थे सर। हमने कहा हम पे ना गिर पड़े, सो हम भगे। सो उसमें से दो आदमी थे, वो पैराशूट से वो निकल गए उसमें से। मिराज से एग्जिट हुए दोनों पायलट पास ही गए। पूरा वीडियो देखने के लिए डाउनलोड करें दैनिक भास्कर ऐप।